आज का जो क्लास है क्लास 12th के लिए 11th के लिए सब्जेक्ट है हमारा जियोलॉजी है और टॉपिक जो है इग्नियस रॉक्स। एज वी हैव ऑलरेडी अंडरस्टैंड द डेफिनेशन ऑफ रॉक सो वी हैव आल्सो इंट्रोड्यूस्ड थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ रॉक्स इग्नियस sedimentary and metamorphic type of rocks. Now in this class we will try to understand what are igneous rocks. Igneous rocks are those rocks which have been formed by the cooling and consolidation of magma or lava either inside or on the surface. So these igneous rocks are formed either inside the earth's surface or inside the earth's surface or on the outside, on the above the surface of the earth on which we are standing. So rocks formed inside the earth or within the surface of the earth are called intrusive igneous rocks and are entirely made up of crystals like granite, syenite, gabbro. These are the three types of rocks, intrusive type of igneous rocks. If the rocks formed by rapid cooling of lava on the surface of the earth, then those rocks which are formed due to rapid cooling of earth on the surface are known as or called extrusive igneous rocks, and those extrusive igneous rocks are mostly non-crystalline or glassy-like structures, obsidian, pumice, rhyolite, basalt are the types of rocks which are formed on the surface of the earth and are known as extrusive igneous rocks. Further, igneous rocks are subdivided into three subdivisions, that is paleotectonic, hypabasal and volcanic type of rocks. If we try to understand paleotectonic type of rocks, first of all we will take this paleotectonic type of rocks. These paleotectonic type of rocks are formed deep in the earth. Number one thing. Number two, the molten magma cools down very slowly because these are formed deep inside the earth. The surrounding temperature is also high. With the result, molten magma cools down very slowly. As a result, big crystals are formed. So the shape or size of the crystals are very big due to very slow cooling of magma deep inside earth. Such rocks are therefore hollow crystalline and coarse grained, such as granite and gabbro. These two, granite and gabbro, are the examples of these intrusive igneous rocks. These are the paleotectonic type of igneous rocks which are formed deep inside the earth. The shape or size or arrangement of particles are hollow crystalline, and these crystals are coarse grained. That means the size of the crystals of rocks are coarse grained इन टाइप. अगर हम इस तरह से इसको समझने की कोशिश करेंगे, हमारे जो ये इग्नियस रॉक्स होते हैं, ये ऐसे रॉक्स होते हैं जो ऐसे इन्वायरमेंट में बनते हैं कि ड्यू टू कूलिंग एंड कंसोलिडेशन ऑफ मैग्मा और लावा, जो लावा जमीन के अंदर से जब बनता है वहां आहिस्ता आहिस्ता कूलिंग की वजह से जो रॉक्स अंदर जमीन के अंदर बनती है उन रॉक्स को हम इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स कहते हैं. जब यही लावा या मैग्मा
आतशफिशान वालकेनो की शक्ल में जमीन की सरफेस पर आता है। पहले जो रॉक जमीन के अंदर बनती है उनको हम इंट्रोस्यूगनियस रॉक्स कहते हैं, और उनकी एग्जाम्पल यहाँ पे ग्रेनाइट, साइनाइट या गैब्रो की शक्ल में, जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज, स्ट्रक्चर, टेक्सचर आने वाले क्लासों में हम पढ़ेंगे, उनमें अच्छी तरह से आप जान जाएंगे व्हाट आर दीज रॉक्स, हाउ दे आर फॉर्मड, व्हाट आर द एनवायरमेंट इन विच दे आर फॉर्मड, अच्छी तरह से ये आप जान जाएंगे आगे आने वाले क्लासों में। यहाँ पे वैसे एग्जाम्पल ग्रेनाइट, साइनाइट और गैब्रो, इन चीज़ों को आप याद रखेंगे। ये डीप इनसाइड द अर्थ जो रॉक्स है बनते हैं जब मटेरियल इन द फॉर्म ऑफ लावा एंड मैग्मा कम्स आउट, जब ये बाहर आ जाता है आतशपिशान की शक्ल में, फिर जमीन पे फैल जाता है दूर दूर की वजह दूर दूर तक। इस फैलने की वजह से जब ये दूर तक ये लावा और मैग्मा फैलता है, इसको जमीन की सरफेस पे एक नया एनवायरमेंट मिलता है, क्योंकि जो एटमॉस्फेयर के एयर का टेम्परेचर वो काफी कम होता है एज कंपेयर टू द टेम्परेचर विच इज इनसाइड द अर्थ। जब ये लावा और मैग्मा फैल जाता है तो बाहर का टेम्परेचर इसके साथ एक्सचेंज हो जाता है, या इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट ट्रांसफर ऑफ हीट टेक्स प्लेस, हीट ऑफ एयर ट्रांसफर्ड इनटू द हीट ऑफ दिस लावा एंड मैग्मा, विद द रिजल्ट ये जो लावा और मैग्मा है दूर तक फैलने की वजह से वहां पे रैपिड कूलिंग हो जाती है, जल्दी सर्द हो जाता है। विद द रिजल्ट जो रॉक्स ऑन द सरफेस इस मैग्मा की शक्ल, इस मैग्मा की वजह से बन जाते हैं, वो नॉन क्रिस्टलाइन और गिलासी की शक्ल में होते हैं, जैसे हमने विट्रियस पढ़ा है, गिलासी टाइप ऑफ क्रिस्टल्स हैव दीज रॉक्स कंटेन गिलासी टाइप ऑफ क्रिस्टल्स। उसमें हमने एग्जाम्पल ऑब्सिडियन, प्यूमाइस, रायलाइट और बेसाल्ट, जो सरफेस पे लावा और मैग्मा बाहर आने की वजह से तीन टाइप्स की या चार टाइप्स की रॉक्स जो बनती है उनको हम एक्सट्रेसिव इग्नियस रॉक्स कहते हैं। सिंपल नाउ क्लियर। इसके बाद जो एक टाइप है इग्नियस रॉक्स का, इग्नियस रॉक्स के हमने तीन टाइप्स यहाँ पे बताया है, प्लूटोनिक, हाइपाबिसल और वॉल्केनिक। इसमें हम आज कवर करेंगे प्लूटोनिक टाइप्स ऑफ रॉक्स। What are these plutonic types of rocks? Plutonic types of rocks ऐसे rocks होते हैं जो जमीन के अंदर बहुत ही गहरी सतह पे, जमीन की बहुत ही गहरी सतह पे बन जाते हैं, उनको हम plutonic rocks कहते हैं। ये जमीन की जो surface है, सतह है, उससे बहुत नीचे तक जाने के बाद जो actually हम जाते हैं, जब जाते हैं तो वहां अंदर जहाँ पे टेम्परेचर, जैसे मेंटल की बात हम करेंगे, हमने इंटीरियर ऑफ अर्थ में सुना होगा या देखा इसके बारे में पढ़ा होगा कि डीप इनसाइड द अर्थ मींस कि मेंटल पॉट और इवन दो क्रस्ट इज आल्सो ऑलमोस्ट अप टू 35 किलोमीटर्स डीप। सो इस डीपनेस में जब ये रॉक्स बन जाते हैं, they are formed deep inside the earth, that is this is the quality of this plutonic types of rocks. jo molten magma hai ye aahista aahista, kyunki jo aas paas ka environment hota hai wo bhi bahut hi kafi temperature usme zyada hota hai, ya in other words pressure bhi zyada hota hai, us high temperature ki wajah se ye jo magma aur lava hai, molten magma hota hai, ye aahista aahista thanda ho jata hai। जब ये ठंडा हो जाता है तो उसको क्रिस्टल्स बन जाते हैं या रॉक्स, एज अ रिजल्ट रॉक्स आर फॉर्मड। सच रॉक्स देयरफॉर हैव हॉलो क्रिस्टलाइन, इनको जो कंप्लीटली जो इसकी क्रिस्टल्स है वो गिलासी टाइप होते, हॉलो क्रिस्टलाइन होते, हॉलो इन द सेंस दे आर कंप्लीटली क्रिस्टलाइन एंड कोर्स ग्रीन, और उसके जो ग्रीन्स होते हैं रॉक्स जिनसे बनी होती है, जो ग्रीन्स होते हैं बड़े बड़े ग्रीन्स होते हैं, उनमें हमने एग्जाम्पल दी है ग्रेनाइट रॉक और गैब्रो। जो अवेलेबल रॉक्स है ग्रेनाइट्स या गैब्रो हमारे पास, उनसे हम जान जाएंगे कि दीज रॉक्स आर फॉर्मड डीप इनसाइड द अर्थ एंड दीज टाइप्स ऑफ इग्नियस रॉक्स आर नोन एज प्लूटोनिक टाइप्स ऑफ रॉक्स। सो आज हमने इग्नियस रॉक्स के बारे में पढ़ा है, और इग्नियस रॉक्स का जो पहला एक टाइप है प्लूटोनिक टाइप्स ऑफ रॉक्स, उसके बारे में थोड़ी जानकारी की। सो दिस वॉज ऑल अबाउट फॉर द टूडेज क्लास।
In next class, we will discuss the Hyber Basin and volcanic type of igneous rocks. So this was all about for the today's class.